हरे भरे खेतों के बीच एक छोटा बच्चा कूदता फांदता चल रहा है। संगीत। वो अचानक देखता है कि एक छोटा सा लकड़ी का डिब्बा जमीन में दबा हुआ है। ओ ला ला ला। बच्चा डिब्बा उठाकर खोलता है, अंदर से रंग-बिरंगी तितलियां उड़ने लगती है। संगीत। तितलियां बच्चे के चारों ओर गोल गोल घूमती है, मानो नाच रही हों। ओ, ना ना ना। बच्चा हंसता है और उनके पीछे भागने लगता है। संगीत। अचानक एक तितली जाकर पास के पुराने पेड़ पर बैठती है। पेड़ पर बैठते ही पेड़ चमकने लगता है। ओ ला